सर्दियों में हर कोई खांसी से परेशान है और दवाइयाँ खा खा के आप भी अगर थक गए हो तो एक बार आप ये घरेलू उपाय करके ज़रूर देखिएगा। असर बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपने लेना है बारीक कटे हुए अदरक। ये मैंने ताज़े अदरक लिए है। उसमें मिलाना है आपने शहद। तो शहद और अदरक को मिलाकर आपने दोनों को मिक्स करके मुंह में चबाना है। इसको चबा के फेंकना नहीं है, धीरे धीरे चबाकर इसको आपने खाना है, ठीक है। और पूरे दिन में आपने 3 बार खाना है। ये मैं खा के दिखा रही हूँ, आपको असर बहुत ही जल्दी देखने को मिल जाएगा। खांसी से आपको आराम बहुत ही जल्दी मिलेगा। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिए।